आप देख रहे हैं शितांशु टीवी। शितांशु टीवी में आपका स्वागत है। प्यारे दर्शकों, नवदुर्गा के इस छठे एपिसोड में हम चर्चा कर रहे हैं माता कात्यायनी की। नवरात्र के षष्ठम दिवस को यानी छठे दिन आदिशक्ति दुर्गा के षष्ठम स्वरूप कात्यायनी की आराधना की जाती है। महर्षि कात्यायन की पुत्री के रूप में प्रकट होने के कारण इन्हें कात्यायनी कहा गया। भक्तों को वरदान के साथ साथ अभय देती हैं मां कात्यायनी, जो सिंह पर सवार रहती हैं। इन्हें षष्ठम दुर्गा भी कहते हैं। प्राचीन काल में कत ऋषि हुए थे। उनके पुत्र भी महान ऋषि हुए जिनका नाम कात्य था। कात्य के गोत्र में ही महर्षि कात्यायन उत्पन्न हुए, जो आदिशक्ति के उपासक थे। कात्यायन ने इस उद्देश्य से तपस्या की कि आदिशक्ति उनकी पुत्री के रूप में जन्म ग्रहण करे। माता आदिशक्ति ने उनकी यह प्रार्थना स्वीकार की। इस प्रकार महर्षि कात्यायन की पुत्री के रूप में अवतरित होने के कारण आदिशक्ति दुर्गा के इस स्वरूप को कात्यायनी कहा गया। कात्यायन ऋषि की पुत्री के रूप में मां कात्यायनी का अवतरण आश्विन कृष्ण पक्ष चतुर्दशी को हुआ था। इन्होंने आश्विन शुक्ल पक्ष सप्तमी, अष्टमी और नवमी को त्रिदिवसीय पूजा स्वीकार की। यह पूजा कात्यायन ऋषि ने की थी और दशमी को भयंकर महिषासुर का वध किया। माता कात्यायनी के प्रथम पुजारी, प्रथम उपासक महर्षि कात्यायन ही थे। नवरात्र के छठे दिन मां कात्यायनी की आराधना के लिए योगीजन आज्ञा चक्र में ध्यान लगाते हैं, जो मेरुदंड के शीर्ष पर भ्रू मध्य यानी दोनों भौं के बीच के स्थान में स्थित है। आज्ञा चक्र हल्के भूरे या श्वेत रंग का 2 पंखुड़ियों वाला कमल है, जिन पर हम और क्षम मंत्र अंकित हैं। इसके मध्य में बीज मंत्र ओम है। आज्ञा चक्र के इष्टदेव परम शिव हैं और देवी हाकिनी हैं, जिनका मन पर अधिकार है। आज्ञा चक्र पर ध्यान लगाकर मां कात्यायनी के चरणों में सर्वस्व अर्पित कर उनकी आराधना करनी चाहिए। ऐसा करने से ही मां षष्ठम दुर्गा दर्शन देती हैं और भक्त को परम पद की प्राप्ति होती है। चारों पुरुषार्थों धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष को प्रदान करने वाली मां कात्यायनी की आराधना करके ही व्रजवासी गोपियों ने भगवान श्री कृष्ण को पति के रूप में प्राप्ति किया था। कालिंदी यानी यमुना नदी के तट पर गोपियों ने उनकी उपासना की थी। इसलिए माता कात्यायनी को व्रजमंडल की अधिष्ठात्री देवी भी कहा जाता है। ब्रजवासी प्राचीन काल से उनकी उपासना करते आ रहे हैं। सिंह पर सवार मां कात्यायनी की 4 भुजाएं हैं। दाहिनी तरफ की ऊपरी भुजा अभय मुद्रा में और निचली भुजा वर मुद्रा में है। ऊपर वाली बाईं भुजा में तलवार और नीचे वाली भुजा में कमल सुशोभित है। स्वर्ण के समान चमकीले और भास्वर वर्ण वाली माता भक्तों को वर भी देती हैं और भय मुक्त भी बनाती हैं। जन्म जन्मांतर के समस्त कष्टों को समाप्त करने वाली मां कात्यायनी के श्री चरणों में हाथ जोड़कर प्रणाम करें। चंद्रहासोज्ज्वल करा शार्दूलवर वाहना, कात्यायनी शुभम दद्या देवी दानव घाती।